अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो व्यूवर्स, आज हमारा प्लान बन गया है अचानक एक बहुत ही ज़बरदस्त कैंपिंग का प्लान बन गया है, साथ ही साथ फ़िशिंग का प्लान बन गया है और वो भी बहुत अच्छे पॉइंट पे, जहाँ पर हम लोग जाने के लिए बड़ा सोच रहे थे। तो इस बार हमारा फाइनली वहाँ का प्लान बन चुका है। और व्यूवर्स, मैं आपको बताता चलूँ कि हम लोग हफ्तला रिज़ॉर्ट्स की रवानगी है हमारी। हफ्तला पे हम लोग स्टे करेंगे, वहाँ पर कैंप्स वगैरह भी पूरा प्रॉपर लगे हुए हैं। वहाँ पर हमारी पूरी टीम आ रही है जो कि नाइट स्टे करेगी। और साथ ही साथ आपको पता है, हम लोग तो नाइट स्टे भी करते हैं, कैंपिंग भी करते हैं। और साथ ही साथ जो है ना, हमने सोचा कि जब ये सारी चीज़ें हो रही हैं तो फिर क्यों ना कि हम वहाँ पर एक बोट बुक करें, बोट बुक करके वहाँ पर नाइट बॉटम फिशिंग करें और ट्रॉलिंग करें। क्योंकि मई का महीना है, मई के महीने में आपको पता है वेदर वगैरह काफ़ी ख़राब होता है, लेकिन हमें थोड़ा बहुत जो है ना चांसेस दिख रहे हैं बाहर जाने के, क्योंकि वेदर इस वक्त जो है ना अच्छा नज़र आ रहा है। तकरीबन तो 15 किलोमीटर टू 25 किलोमीटर के रफ़्तार से जना शमाली हवाएं होंगी, लेकिन ये फ़िशिंग के लिए अच्छी हवा है। तो इंशाल्लाह प्लान तो हमारा बहुत ज़बरदस्त है और बाकी की अपडेट आपको देते हैं। और जब तक आप रास्ते के मज़े करें, रास्ते का मंज़र देखें कितना ज़बरदस्त है हमारा पाकिस्तान, माशाल्लाह से हमारा बलूचिस्तान कितना ज़बरदस्त है, और आप रास्ते का व्यूज़ चेक करें, काफ़ी मज़ा आएगा। तो साथ जुड़े रहें। जिस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें तो काइंडली बता चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कर लें, आपको बहुत मज़ा आने वाला है। हाँ भाई गाइस, मज़ा आ रहा है ना। कितने ही ज़बरदस्त रोड हैं हमारे बलूचिस्तान के, और इधर सफ़र करने का एक अलग ही मज़ा है। और आपका बार बार, और ख़ास तौर पे हमारा तो बार बार दिल चाहता है कि हम लोग हर वीकेंड में बलूचिस्तान ट्रिप करें और इन रोडों के मज़े लें। माशाल्लाह से कितना ज़बरदस्त नज़ारा है, रोड्स हैं, आपको रास्ते में क्या क्या मंजर मिलेंगे, प्रिंसेस ऑफ द होप मिलेगा, बहुत सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। और काफ़ी सारे जो है ना यहाँ पर ट्रिप्स होते भी हैं। और ख़ास तौर पे जो है ना, मैं एक बात बताना चाहूँगा कि जो लोग नए हैं यहाँ पर, नई ड्राइविंग कर रहे हैं, जो लोग इससे पहले नहीं जाए, तो गाड़ी बहुत एहतियात से चलाएगा, क्योंकि आप यहाँ से जब भी गुजरेंगे आपको लाजमी एक्सीडेंट देखने को मिलेगा। और क्योंकि इधर जो है ना चढ़ाइयाँ भी बहुत हैं, उतार भी बहुत है, और कभी कभार गाड़ी आपको 20 to 30 की स्पीड में भी आपको यहाँ पर चलाने पड़ती है। और पीछे से ऊपर से अक्सर कभी ऐसा होता है ट्रॉलर आ रहा होता है, तो आपको वेट करना पड़ता है। कुछ रोड ऐसे हैं, मिलान क्रॉस करेंगे, रस मिलान क्रॉस करने के बाद जो है ना काफ़ी खतरनाक है, दोनों तरफ खाई है। गलती बिल्कुल भी नहीं हो, गलती पे सीधा सीधा जो है ना, अल्लाह ना करे कभी किसी के साथ ऐसा हादसा हो। अल्लाह पाक हम सबको हिफाजत में रखे। तो इंशाल्लाह ट्रिप में साथ जुड़े रहें, काफ़ी मज़ा होने वाला है। और रिज़ॉर्ट हमारा बहुत करीब है, होड़माड़ा आने वाला है। होड़माड़ा में हम हफ्तला रिज़ॉर्ट जाएंगे, रिज़ॉर्ट पे स्टे करेंगे। रिज़ॉर्ट पे स्टे करने के बाद फिर हम अपनी फ़िशिंग पे निकलेंगे बोर्ड में। बोर्डमैन हमारा वेट कर रहा है होड़माड़ा के ऊपर। काफ़ी लेट हो चुके हैं, क्योंकि हमारे साथ एक बड़ी कोस्टर भी है, लेकिन वो कोस्टर हमसे तकरीबन 1 से 1.5 घंटा पीछे है कोस्टर। तो वो आएंगे, वो हफ्तला रिज़ॉर्ट पर रुकेंगे, उनका सामान उतरेगा, कैंप्स वगैरह सारे वहाँ पर रेडी हैं। तो इंशाल्लाह वहाँ से जाके आपको वो भी दिखाते हैं। तो साथ जुड़े रहें इंशाल्लाह। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें तो दोबारा वो चैनल को जाके लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कर लें, आपको ऐसी वीडियो देखने को मिलती रहेंगी। और साथ साथ कैंपिंग में जिसको हमारे साथ ज्वाइन करना है, तो वो हमारे साथ कैंपिंग ट्रिप भी ज्वाइन कर सकते हैं।
और जैसा कि आप लोगों को पता है ओपन सी सीज़न अभी ख़त्म हो चुका है, क्योंकि मई का महीना है, काफ़ी तेज़ हवाएं हैं। तो मई, जून, जुलाई, अगस्त, इंशाल्लाह एंड ऑफ अगस्त वापसी सीज़न ऑन हो जाएगा, ट्रॉलिंग स्टार्ट हो जाएगी। ट्रॉलिंग के बाद सितंबर में हम लोग फिर बॉटम फिशिंग स्टार्ट करेंगे। तो सितंबर में जिसको ज्वाइन होना है वो मुझे मैसेज कर सकता है, वो कमेंट में आकर अपना नंबर शेयर कर सकता है। तो बाकी मैं लिंक भी शेयर कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से हमारा ग्रुप भी ज्वाइन कर सकता है। और फेसबुक पर जाके हैप्पी एंगलर्स पाकिस्तान लिखेंगे तो उसको फॉलो लाजमी कर लेगा। तो इंशाल्लाह वहाँ पर भी व्हाट्सअप नंबर डला हुआ है, वहाँ पर भी व्हाट्सअप का लिंक है, तो वहाँ से आके ज्वाइन कर सकते हैं हमें। तो इंशाल्लाह साथ जुड़े रहें, काफ़ी मज़ा आने वाला है। तो मिलते हैं आगे की तरफ। इनको रुक नहीं सकता। हाँ, उनको जाने दो आप, हम रुक जाते हैं। देखिए भाई, वेट करना पड़ रहा है, लाइन से गाड़ियाँ ऊपर जा रही है। बस अभी वेट करेगा, इसको जाने देगा। बहुत खतरनाक मोड़ है। देखो अगले कैसे चल रहे हैं। हाँ बहुत सबको, हाँ बस साइड में ही रखें आप अपनी। अब एक काम करेगा, नहीं, अब आप साइड नहीं निकल जाएगी, नहीं। अच्छा तो गाइस फाइनली हम पहुंच चुके हैं हफ्तला रिजॉर्ट्स के ऊपर। और ये मेरी बैक साइड पे आप देख रहे हैं, ये हफ्तला रिजॉर्ट्स हैं। तो हमारा यहाँ पर नाइट स्टे है। नाइट स्टे के साथ साथ और कैंपिंग भी है हमारी यहाँ पर। आवाज़ आपको बहुत स्लो आ रही होगी क्योंकि समंदर है, शोर बहुत है। तो यहाँ पर हमारी रात में कैंपिंग भी होगी, तो काफ़ी सारी इन्जॉयमेंट होगी रात में, बॉनफायर वगैरह काफ़ी सारी चीज़ें। और हम लोग यहाँ से जाएंगे होड़माड़ा से, बैठेंगे हम लोग बोट में नाइट स्टे हम लोग करेंगे बाहर ओपन सी के अंदर। तो कुछ ओपन सी के पॉइंट्स हैं होड़माड़ा के, तो हम लोग इंशाल्लाह वहाँ जाएंगे। तो बाकी हम कैंपिंग स्पॉट भी आप लोगों को दिखाते हैं। ये है हमारा कैंपिंग स्पॉट, जो देखें प्रॉपर कैंप्स वगैरह लगे हुए हैं सारे, ठीक है, ये प्रॉपर कैंप्स लगे हुए हैं। और हम लोग जो जाएंगे इस वक्त, ये सामने आपने माउंटेन्स आपको दिख रहे हैं, पहाड़ दिख रहे हैं यहाँ इस किनारे से होड़माड़ा बीच से हम लोग जाएंगे फ़िशिंग पे ओपन सी के अंदर। तो ओपन सी के अंदर हम लोग नाइट स्टे करेंगे और सुबह अर्ली मॉर्निंग वापस आएंगे। तो बाकी पीछे देखें ये सब रिजॉर्ट्स हैं। तो इंशाल्लाह बाकी की अपडेट मैं आपको आगे चल के देता हूँ। और होड़माड़ा पॉइंट पे जाएंगे, वहाँ की भी अपडेट मैं आपको देता हूँ। तो भाई फाइनली होड़माड़ा बीच पे पहुँच गए हैं और इस वक्त जा रहे हैं बोट की तरफ। बाकी आप लोगों को उधर कैंपिंग दिखाई, देखिए होड़माड़ा का बीच। अभी जा रहे हैं यहाँ से, बोट में बैठेंगे। तो इंशाल्लाह जो हमारे होड़माड़ा के पॉइंट्स हैं उस पर हम बॉटम करेंगे। देखिए भाई बड़ा ज़बरदस्त सीन है। तो भाई फाइनली होड़माड़ा के साहिल किनारे पे हम आ गए हैं और ये हमारी बोट, इस बोट में बैठेंगे। इंशाल्लाह काफ़ी मज़ा आने वाला है। साथ में नाइट फिशिंग का देखते हैं होड़माड़ा। ये आई हुई हमारी आ गई है। होड़माड़ा की पहली मछली अल्हम्दुलिल्लाह। और रामा भाई बैठिए। रखें बस, ये पकड़ लैंडस्केप बनानी है यार। डोर इतनी पतली है ओसामा भाई, हाथ में क्या कर, हाथ में क्या डोर इतनी पतली, बल नहीं मारते हाथ में। हाँ बल नहीं भाई इस वक्त मोबाइल बिल्कुल सीधा पकड़ा वरना आगे एंगल खराब हो जाए। इस वक्त बड़ा जबरदस्त गेम चल रहा है, हाल आ रहे हैं भरपूर, काट रहे हैं, लेकिन हमारे पास टाइम नहीं है। हमें जाना है। ये देखो ये बच गया पकड़ा, हमारे पास टाइम नहीं है इस वक्त ना।
नहीं, बहुत है, बहुत है, नीचे लेकिन बहुत हाल है। इतना है कि बस नीचे बहुत पकड़ते है। रहो हाल पकड़ते नीचे रहो बहुत है, भरा हुआ है नीचे और मारा बहुत है, से। मैं नाक को बात कर रहा हूँ, हाल नीचे बहुत है, नजर भी आ रहा है। बहुत है। वो हाँ, नाक सामा, में- आपका क्या एक्सपीरियंस रहा? नहीं बल नहीं ये तो सामा, सावा भाई का एक्सपीरियंस आपका क्या एक्सपीरियंस रहा, जरा शेयर कर दें यहाँ पे। टाकों वाला कटा है ओहो, ये हमारी एक रॉड, ट्रॉलिंग रॉड पे एक चाल है, और प्लस यहाँ पे अभी बताशा भी कर रहे हैं, उस पे भी एक चाल आई थी मगर वो अब इसको निकल कैसे गई। पकड़ेगा? तुमसे पकड़े ये आ गई ट्रॉलिंग वाली चाल। हाथ बचाना हाँ, रुक जाओ मैं घुमाऊंगा सबे अभी नहीं। रुक जाओ एक मैं घुमाऊंगा जब मैं अभी अबे। नहीं हाँ अब पकड़ो रुक जाओ अब मैं खुद पकड़ूंगा, अबे नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे आप छोड़ो, इधर दे दे। रुक जाओ आप छोड़ो, मैं पकड़ूंगा, आप छोड़ो, मैं पकड़ूंगा। सही है। जबरदस्त। ये माशाल्लाह, इधर भाई के पास है। ये रहा ये पीछे, हाँ, ओ ध्यान से। चलो दिन छोड़ो ऐसे नीचे जाने दो जी भाई, कैसा एक्सपीरियंस रहा? अभी वो भाई बड़ा प्लस मजा दे, आ रहा प्लस प्लस। अरे ये मेरा मोबाइल इसमें होने हाँ, अंदर कर दो तो क्या मोबाइल, क्या करो, आज से गिर ना जाए मोबाइल। कहाँ से करो करे मुझ भाई ले आओ। हाँ, जबरदस्त, क्या बात है मेरी जान। मैं तो खेल ही नहीं रहा हूँ और वो तो खेल रहा है हाँ, दो है। एक है दो है, एक है अब्बा, एक ही है, सीधे से एक ही है वो पानी में। नहीं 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 नहीं, वो तुम्हारा ही जो है वो शक। अबे एक है, ओरे संग्रह है उसके पीछे, संग्रह है, हाँ ना, दो है ना। संग्रह है। कमर पे ये आ चुकी है मछली, ये मोइज इस पे कर रहा है, और उसके साथ साथ नीचे बहुत सारी और भी हैं, तो हम उस पे लगे हुए हैं कि हम उसको बताशा से भी खींचें। रुक जाओ एक पकड़ो इसको पकड़ो हाँ, पकड़ेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। नीचे आप एक दफा छोड़ दो, बढ़ जाएगा। ये देख सकते हैं आप, काटा गया क्या? आंकड़ा गया। अभी आंकड़ा गया आंकड़ा गया। वो सामा।